एक और कहानी के साथ खबर नीम हाशमी आपकी खिदमत में हाजिर है नाजरीन शुरू ही आज इस बात से करते हैं कि खबर नीम हाशमी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें आप जिनमें से जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो ब्राहक्रम घंटी का ल, जो अलार्म है जो घंटी है उसको जरूर दबाए घंटी के बटन को जरूर दबाए क्योंकि आपके इस चैनल ने अभी बहुत सर्वाइव करना है आज की कहानी आज की कहानी एक ताजा तरीन वाकया है और ये वाक्य ये इसको जो मैंने उनवान दिया है वो ये है कि लो वो भी कह रहे हैं लो वो भी कह रहे हैं या इस कहानी का हम ये भी रख सकते हैं कि हमें ये दिन भी देखना पड़ा अभी इसी हफ्ते मुझे एफ सी कॉलेज की तरफ से दावत मिली कि मैं वहाँ एक सेमीनार में खताब करूँ और मुझे मौजू दिया गया फ्रीडम ऑफ प्रेस के हवाले से आजादी सहाफत और आजादी सहाफत के लिए चलाई जाने वाली तहरीकें जब मैं वहां पहुंचा तो मुझसे पहले हाल में एफसी कॉलेज के हाल में एक साहब तकरीर कर रहे थे वो साहब जो तकरीर कर रहे थे वो आजकल के सहाफियों वो रिपोर्टर रिपोर्टर हों या न्यूज़ रूम में काम करने वाले लोग हों या इवन एक डायरेक्टर न्यूज़ के भी मैंने क्लिप देखे वो चला रहे थे और बता रहे थे कि आजकल के, आज के सहाफ़ी जो हैं वो कितनी बड़ी बड़ी और फाश गलतियां करते हैं उन्होंने एक न्यूज़ चैनल के डायरेक्टर न्यूज़ का भी एक प्रोग्राम चलाया और उसमें डायरेक्टर न्यूज़ साहब जो हैं वो मेरे साथ काम करते रहे हैं मुझसे बहुत प्यार करते हैं मैं भी उनका बड़ा एहतराम करता हूँ मोहब्बत करता हूँ उनसे तो उनका वो प्रोग्राम चलाया उस साहब ने तो उस पर वो दिखाया उसने कि एक टेलीविजन चैनल जो है वो ये प्रोग्राम दे रहा है ये जो औरत मार्च होता है हर साल मार्च के महीने में खुवात अपने हकूक के लिए मार्च करती हैं और इसी खवातन मार्च औरतों के मार्च पर आपकी एक टीवी एंकर और मारवी सरबत के साथ जो एक मुकालमेबाजी हुई जो तलख कलामी हुई और जो एक प्रोग्राम में एक दूसरे के साथ गाली गलोच हुई तो ये तो आ, आपके इलम में ही है कि औरतें जो मार्च करती हैं उनकी मुखालफत के लिए मज़बूत दरें मौजूद हैं और जिस में टेलीविजन प्रोग्राम की बात कर रहा हूँ ये भी और औरत मार्च के खिलाफ था और वो साहब जो गलतियां दिखा रहे थे उन्होंने दिखाया कि जी ये साहब देखिए ये प्रोग्राम कर रहे हैं ये औरतें जो है ये मार्च कर रही हैं और इन्होंने एक झंडा पकड़ा हुआ है और एक टेलीविजन ने इस मार्च के खिलाफ प्रोग्राम किया कि देखे जी औरत मार्च में इसराइली झंडा लहराया गया कि और मैं बता रहा था आपको कि वो खातन का जो मार्च था उसमें शायद इसराइल का झंडा पकड़ा हुआ था तो मेरा ख्याल में इसराइल नहीं शायद फ्रांस का झंडा जो है वो लहराया हुआ था और उन हाँ उन्हीं दिनों में फ्रांस में वो गुस्ताखी करने वाले जो तोहिन मजहब करने वाले हैं उनके खिलाफ भी लोग सड़कों पे आए हुए थे तो वो सब प्रोग्राम कर रहे हैं कि देखे जी ये तोहिन मजहब करने वाले मुल्क का झंडा औरतों के मार्च में लहराया जा रहा है तो ये साहेब जो एफ सी कॉलेज में सहाफ़ियों की गलतियां पकड़ रहे थे और उनको बता रहे थे कि देखे आज कल टेलीविजन निजी चैनल पर क्या क्या फाश गलतियां होती हैं कितने बड़े बड़े ब्लेंडर होते हैं तो इस पे बात की जा रही थी तो वो बता रहे थे कि ये जो प्रोग्राम टीवी पे हो रहा है जिस झंडे की ये बात कर रहे हैं ये फ्रांस का या किसी और मुल्क का झंडा नहीं है ये झंडा तो खुद औरत मार्च जो तंजीम है उसका जाती झंडा है जिसे गलती से इन्होंने फ्रांस का कौमी प्रचंद समझ लिया और उसके खिलाफ जो है वो प्रोग्राम कर दिया तो नाजरीन मैंने अपनी मेजबान खातून से पूछा कि ये साहब जो टेलीविजन के सहाफियों की गलतियां निकाल रहे हैं ये कौन है तो मुझे चला पता चला कि ये पैमरा के सेक्रेटरी साहब है पैमरा जो जो है पैमरा ये है रेगुलेटरी अथॉरिटी जो पाकिस्तान के टीवी चैनल्स को मॉनिटर करते हैं और देखते हैं इसमें खिलाफ जबता कोई चीजें तो नहीं जा रही तो मुझे यह सुनकर बड़ी शर्म आई कि एक सरकारी रेगुलेटरी अथॉरिटी का सरकारी मुलाजम सहाफियों की गलतियां निकाल रहा है और मैं सोच रहा था कि अगर पाकिस्तान में वाकई आजादी सहाफत होती और ये मीडिया की जो पॉलिसियाँ हैं सहाफ़ियों के हाथों में होती कारकुन सहाफ़ी मीडिया चैनल्स को चला रहे होते बर रास्त मालकान इन्वॉल्व ना होते और सेल्फ सेंसरशिप ना होता तो कभी किसी सरकारी आदमी को ज़रूरत ना होती कि वो इतने बड़े मजमे में आए और इतने बड़े कॉलेज में आकर वो पाकिस्तान के सहाफ़ियों के हवाले से उनके खिलाफ जो है वो एक लंबी चौड़ी मैनेज्ड डॉक्यूमेंट्री जो चलाए तब तो ये हमारी बदकिस्मती है नाजरीन के पाकिस्तान में इस वक्त वाकई वो जो साहब पैमरा के सेक्रेटरी थे वो जो कह रहे थे उसमें एक बात तो बिल्कुल सची थी कि पाकिस्तान पाकिस्तान इस वक्त ना सिर्फ आजाद सहाफत बल्कि आज़ादियों से भी महरूम हो चुका है पाकिस्तान में सहाफ़ियों की जो तनजीमें हैं वो मालकान की जेबों में पड़ी हुई हैं और वही होता है उसी को आज़ादी सहाफत और उसी को आज़ादी सहाफत पे कदम गिरदाना जाता है जिसे जो मीडिया चैनल्स हैं उसके मालकान समझे मालकान जब सोचते हैं कि तो ये तो आज़ादी सहाफत पे जद पड़ गई है ये तो अजातीफत का इशू बन गया है सिर्फ वही फ्रीडम ऑफ प्रेस के इशूज़ हैं जिनके बारे में मालकान ख्याल करते हैं अब ना वो सहाफ़ी हैं ना वो सहाफत है, ना वो रिपोर्टर हैं ना प्रोड्यूसर्स हैं लेकिन मैं अपने जो इस वक्त काम कर रहे हैं टीवी चैनल पे हमारे जर्नलिस्ट उनसे गुजारिश करूंगा कि वो अपने कवार खोले बंद कवार खोले बंद दरवाजे खोले अपने दिलो दमाग जो है उनकी खिड़कियां खोले और महसूस करें कि उन्होंने सोसाइटी में अपना रोल अदा करना है पाकिस्तान के अवाम जिस बदतरीन मुआशी सूरत हाल से दो चार हैं लोग जिस तरीके से इस वक्त जिंदगी गुजार रहे हैं लोगों की मदद अगर कोई कर सकता है वो आज़ाद मीडिया कर सकता है और आज़ाद मीडिया का कॉन्सेप्ट उस वक्त तक नहीं बनता जब तक सहाफी अपना किरदार अदा नहीं करते नाजरीन जाते जाते फिर गुजारिश करूंगा खबर ने हश में ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें इसको लाइक करें और अपने दोस्तों अपने जानने वालों को इस चैनल को फॉरवर्ड करें बहुत बहुत शुक्रिया